नमस्कार दोस्तों, मैं विजय सैनी आपका मामल बोनसाई में फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, अगर आपको जड़ी बूटी पौधों में थोड़ा सा भी इंटरेस्ट है तो आपने जो है अश्वगंधा का नाम ज़रूर सुना होगा। और ये नहीं सुना होगा तो क्या है, ये पौधा जो आपको दिख रहा है ये आपने ज़रूर देखा होगा। क्योंकि हो सकता है आपके यहाँ पे इसको अश्वगंधा ना कहते हो, क्योंकि मेरे यहाँ पे भी इसको अश्वगंधा के नाम से कम जानते हैं। मेरे यहाँ पे लोकल में इसको जो है अक्षण के नाम से जानते हैं। मेरे अगर यहाँ पे आके हम किसी को कह दें कि अश्वगंधा का प्लांट कौन सा है तो कोई नहीं पहचानेगा। अगर हम उसको कहें कि अक्षण का पौधा कौन सा है तो वो जान जाएंगे कि ये इस पौधे की बात हम कर रहे हैं। तो ऐसा ही होता है, लोकल क्षेत्र में जो है अपने अपनी जगह पे अलग अलग नाम से इनको जाना जाता है। आपके यहाँ पे इसको किस नाम से जाना जाता है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, इस पौधे पर हमने एक बार पहले भी वीडियो बनाया था और उसमें जो है काफ़ी चीज़ें जो है रह गई थी, तो मैंने आपसे कहा था कि हमने इसके बारे में दोबारा से एक वीडियो बनाएंगे। तो आज हम जो है अश्वगंधा प्लांट के बारे में और थोड़ा सा जानेंगे, यानी कि इसके क्या क्या बेनिफिट है उसके बारे में जानेंगे। अगर आपने वो पहले वाला वीडियो इसका नहीं देखा है तो देख लीजिए, उसमें हमने इसकी पहचान, इसके फ़ायदे और उपयोग के बारे में डिटेल में बताया हुआ है। इसको जो है इंडियन जिंक्शन के नाम से भी जाना जाता है। और इस पौधे के फ़ायदे जानने से पहले मैं आपको बता दूं इस पौधे के बारे में थोड़ा सा, कि ये जो है एक आयुर्वेदिक जड़ी बूटी पौधा है जो काफ़ी प्राचीन पौधा है ये, और बहुत समय से इसका जो उपयोग है आयुर्वेद में होता रहा है। इस पौधे के पत्ते, इसके जो फूल है, फल है और जो इसकी जो जड़ है, ये सब जो है उपयोग में आती है। अगर आप विलेज से हैं तो आपके विलेज में जो भी कोई बुज़ुर्ग है उनको ये प्लांट ले जाकर दिखा देना, तो वो आपको इनको जो गुण है उसके बारे में अच्छे से बताएगा। क्योंकि इस पौधे के जो है बहुत से फ़ायदे हैं और इसकी यानी कि जो पंचांग जो होता है, जो पांचों चीज़ें हैं उससे आपको जो है बेनिफिट मिलता है जड़ से लेकर। लेकिन ज़्यादातर इसका जो उपयोग है वो इसकी जो जड़ होती है उसके चूर्ण के रूप में इसका किया जाता है। लेकिन मेरे यहाँ पे इसके पत्तियों का उपयोग भी किया जाता है। अभी तो जो है लोग इसका उपयोग इतना नहीं करते, पहले के टाइम पे जो हमारे बुज़ुर्ग थे वो बहुत ज़्यादा करते थे। वो मैं आपको बताऊँ किस तरह से करते थे। दोस्तों, अश्वगंधा जो है हमारे जो है शारीरिक और मानसिक दोनों तरह के जो रोग हैं उससे हमें निजात दिलाता है। चलिए अब इसके कुछ अद्भुत फ़ायदे के बारे में बात करते हैं, जिससे यानी कि इससे हमें क्या क्या लाभ होगा। देखिए, सबसे पहले बात करें तनाव की, तो आजकल जो है तनाव की समस्या जो है बहुत से लोगों की होती है। तो अश्वगंधा का सेवन करने से क्या है, जो तनाव की समस्या है वो दूर हो जाती है। और ये जो है हमें जो है एक शांति का माहौल जो है वो एहसास कराता है। अच्छी नींद लेने में फ़ायदेमंद। दोस्तों, अश्वगंधा जो है नींद की समस्या अगर किसी को है तो उसमें भी काफ़ी हेल्प करता है। इसके सेवन करने से क्या है, नींद की जो समस्या है यानी कि नींद ना आने की समस्या जो है वो दूर होती है। और इसके सेवन से जो है बहुत अच्छी नींद भी आती है। यानी कि इसका सेवन करने से आपको सिर्फ एक बेनिफिट नहीं होगा, बहुत से बेनिफिट होंगे। ऐसे ही इसका अगर चूर्ण का सेवन किया जाए तो उससे क्या है, समय से पहले जो बाल सफ़ेद होने की समस्या आती है उससे भी निजात मिलती है। मैं आपको ये भी बताऊंगा कि इसका सिंपल तरीका क्या है उपयोग करने का। दोस्तों, सर्दियों में क्या है, खांसी की समस्या बहुत होती है। ऐसे में जो है अश्वगंधा जो है उसकी जड़ों को पीस कर चूर्ण बना लें और उसमें जो है मिश्री मिलाकर उसका काढ़ा तैयार कर लें। इस काढ़े का सेवन करने से खांसी में जो है तुरंत आराम मिलता है, चाहे वो खांसी कुकर खांसी हो या फिर कफ वाली खांसी हो। तो ये सभी तरह की खांसी में बहुत ही लाभदायक है। दोस्तों, फोड़े फुंसी होने पर भी ये बहुत उपयोगी है। मेरे यहाँ पे जब पहले फोड़े फुंसी की समस्या होती थी तो बुज़ुर्ग क्या करते थे, इसके जो पत्ते हैं इनको तोड़ लेते थे और इन पत्तों पर जो है हल्का हल्का ऑयल लगा देते, जो सरसों का जो तेल बोलते हैं हम, वो इसके ऊपर लगाकर इसको जो है सेक लेते थे। इसको सेक कर फिर इसका जो है जहाँ पे फोड़ा होता था वहाँ पे इसका उपयोग करते थे। इससे क्या, फोड़ा जो है जल्दी फूट जाता था और ठीक होने लगता था। दोस्तों, फोड़ों पर जब इसका उपयोग करते हैं तो क्या है, जब इसको तवे पे सेकते हैं तो जब ये हल्का हल्का गर्म रहता है, यानी कि इतनी तेज़ गर्म भी नहीं होना चाहिए कि स्किन जो है, जो आपकी त्वचा है वो जल जाए, लेकिन हल्का हल्का जितना हम सहन कर सके उतना थोड़ा सा गरम गरम जो है उस पर फोड़े पर लगाना होता है। 5 से 7 पत्ते जो है गर्म करके जो है वो फोड़े पे रखे जाते हैं, जिससे कि जो फोड़ा जो है ठीक होने लगता है। दोस्तों, घाव होने पर, शरीर में अगर कहीं घाव हो जाता है तो उसमें भी इसके पत्ते बहुत फ़ायदे करते हैं। इसके पत्तों को जो है पीस कर, यानी कि जो पत्ते हैं कच्चे कच्चे, इनको पीस कर इनका जो पेस्ट है वो बना लें और उस पेस्ट को जो है जहाँ पे घाव है वहाँ पर लगा दें। इससे घाव में जो है बहुत जल्दी आराम मिलता है। साथ ही घाव को धोने से जो है घाव के अंदर के बैक्टीरिया जो है वो भी ख़त्म हो जाते हैं। दोस्तों, इसका एक जो उपयोग जो सबसे ज़्यादा होता है वो है
शारीरिक जो दुर्बलता है वो दूर करने के लिए, यानी कि अगर किसी का शरीर कमज़ोर है, शरीर में ताकत की कमी है, तो उसके लिए जो है अश्वगंधा बहुत ज़्यादा उपयोगी है। और इसीलिए इसका ज़्यादातर उपयोग जो है चूर्ण के रूप में, या इसकी जो टेबलेट है ये मार्केट में आपको जो है मिल जाएगी, दवाइयों की दुकानों पे आसानी से मिल जाएगी, ऑनलाइन भी आप ले सकते हैं, या आप खुद देसी बना सकते हैं। जैसे कि इसकी जो जड़ें हैं उनको पीस कर जो है उसका जो चूर्ण है वो हम बना सकते हैं और उसका उपयोग कर सकते हैं। अगर आप सिटी से हैं और आपके पास ये प्लांट नहीं है तो आप चाहें तो ये प्लांट लगा भी सकते हैं। इसके बीज जो है वो ऑनलाइन आपको मिल जाते हैं। मैं कोशिश करूँगा उसका लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, आप इसके बीज मंगा कर ग्रो कर सकते हैं। और आप चाहें तो इसकी जो सूखी जड़ें हैं वो भी आपको ऑनलाइन मिल जाएगी, वो भी आप ले सकते हैं। दोस्तों इसका सेवन जब आप स्टार्ट करेंगे, इसका सेवन वैसे सबसे अच्छा होता है कि सर्दियों में आप स्टार्ट करें। सर्दियों में इसका सेवन करने से जो है ये रहता है कि इसकी जो तासीर है वो गर्म होती है, तो सर्दियों में ये अच्छा रहता है लेना। और अश्वगंधा का जो उपयोग जब आप करेंगे तो आपको जो है इसका जो बेनिफिट है वो आपको महसूस होने लगेगा। मैं खुद जो है लास्ट 2 साल से जो है इसका उपयोग कर रहा हूँ। दोस्तों इसको जो है हेल्थ सप्लीमेंट जो होते हैं उनमें भी उपयोग किया जाता है, यानी कि अगर आप वर्कआउट करते हैं और आप प्रोटीन वगैरह लेने जाते हैं तो वहाँ पे आप अगर देखेंगे तो जो अश्वगंधा का जो चूर्ण है वो भी आपको मिल जाएगा। और इससे जो है आपके वर्कआउट में आपको काफ़ी हेल्प होगी, काफ़ी जो एनर्जी है इससे वो मिलती है। और इसका लेने का तरीका जो सबसे इजी है, जैसे मैं इसका उपयोग करता हूँ वो मैं आपको बताता हूँ। रात को सोने से पहले इसका 1 चम्मच चूर्ण जो है वो 1 गिलास दूध के अंदर मिलाकर आप ले सकते हैं, सबसे अच्छा रिजल्ट रहता है। इस तरह से आप इसका सेवन करेंगे और सुबह वर्कआउट करेंगे तब आपको पता लग जाएगा कि इसका असर क्या हो रहा है। ये मैं खुद जो एक्सपीरियंस कर चुका हूँ, बहुत ही अच्छा रिजल्ट रहता है इसका। इसके कैप्सूल, टैबलेट ये सब भी आती है, अगर आप चूर्ण नहीं लेना चाहते तो उसका भी उपयोग आप कर सकते हैं। लेकिन सबसे बेस्ट होता है कि चूर्ण का उपयोग करें। अगर आप देसी चूर्ण नहीं बना सकते खुद, तो जो मार्केट में चूर्ण मिल जाएगा इसका वो आप उपयोग कर सकते हैं। अश्वगंधा के जो पौधे हैं ये आपको क्या है, खेतों के किनारे, जैसे कि मेरा ये जो प्लांट है खेत के किनारे, हमारे खेत के किनारे पे खड़ा हुआ है, या जंगल में, या जहाँ पे बंजर ज़मीन पड़ी है काफ़ी टाइम से, वहाँ पे आपको आसानी से देखने को मिल जाएंगे। और ये जितना बड़ा प्लांट होगा इसकी जो रूट्स है वो उतनी मोटी और अच्छी आपको मिलेगी, तो वो आप यूज़ कर सकते हैं। इसके पत्तों का जब आप उपयोग करें तो ये ध्यान रखें कि जो पत्ते हैं वो साफ़ हो, यानी कि पत्ते ख़राब ना हो, कोई रोग जो है पत्तों में ना हो। जैसे कि यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कुछ पत्ते जो है वो इस तरह से कटे हुए हैं, छने हुए हैं। एक्चुअली में कि ये प्रॉब्लम कोई रोग तो नहीं है, ये कीड़े का काम है जो कि इनके पत्तियों को खा जाते हैं। लेकिन फिर भी जब आप उपयोग करें तो इस तरह से जो पत्तियाँ, जो साफ़ पत्ती हो उसको अच्छे से देख लें और उसको दोनों साइड से, और इसको धोकर फिर इसका उपयोग करें। अगर आप त्वचा वगैरह पे यूज़ करना चाहते हैं तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको ये पत्ता दिख रहा है, इसके नीचे जो है इस पत्ते को खाने वाला जो इंसेक्ट है वो है, ये देखिए। और ये आई थिंक प्यूपा बनने वाला है, देखिए कितना बड़ा है। ये है जो इसके पत्तों को खा जाता है, ये खा कर देखिए मोटा हो रहा है। और अब जो है ये तितली बन के उड़ जाएगा, तो इसको यहीं पे रहने देते हैं। दोस्तों अश्वगंधा के अंदर आपको एक चीज़ का और ध्यान रखना होगा, जैसे कि अगर आप अश्वगंधा ले रहे हैं तो सबसे पहले तो इसको लेना सर्दियों में इसलिए बेस्ट होता है क्योंकि इसकी तासीर गर्म होती है। दूसरा, आप लेने से पहले अपने डॉक्टर से एक बार सलाह ले लें क्योंकि इसकी तासीर गर्म होती है। और अगर आपका शरीर की जो प्रकृति है वो पित्त प्रकृति है तो आपको ये ज़्यादा मात्रा में नहीं लेना चाहिए। पित्त प्रकृति का मतलब है कि आपके शरीर की तासीर भी गर्म है, और आप ये जो है अश्वगंधा है इसकी तासीर भी गर्म है, तो आप इसको अगर ज़्यादा मात्रा में कंज्यूम करेंगे तो उससे प्रॉब्लम हो सकती है। मेरे शरीर की प्रकृति भी पित्त की है, यानी कि मुझे जो है ज़्यादा गर्म तासीर की चीज़ें नहीं खानी चाहिए। लेकिन मैंने इसका सेवन करके देखा है, सर्दियों में हम इसका सेवन जो है कर सकते हैं, गर्मियों में इसका सेवन ना करें। दोस्तों आपके यहाँ पे इसका उपयोग किस तरह से किया जाता है, किन किन रोगों में किया जाता है, कमेंट करके ज़रूर बताएं, ताकि हमारे जो वीडियो के कमेंट्स पढ़ने वाले को और जो है नॉलेज मिल सके, और हम भी इस तरह से क्या है एक दूसरे से जो है जानकारियाँ शेयर कर सकेंगे। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर करेगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक अपना और अपने माता पिता का ख्याल रखिएगा। शुक्रिया।